हाँ भाई साहब लोवर ले जाओ 250 रुपए में। तो लोवर ले लो भाई साहब, लोवर लोवर ले जाओ। तेरे क्या हाल है? वो लोवर बेच रहा है क्या? मैं हाँ लोवर भेज रहा हूँ, बैठे साइड में। डल्ले अकेले अकेले चाय पी रहा, पूछ भी लेना मेरे को। अबे झूठी है। मैं बंदे कचड़ों की सूची नहीं पी सकता क्या मैं? मैं साले कुत्ता छूटी कर गया था उसे। मैं बाप पे कोई नहीं, वो भी तो अपना जी लिया, पी लो।